अगर आप ये समझते हैं कि कोई आपको गोली मार देगा या कोई आपका मर्डर कर देगा तो ये गलत है। आप खुद ही एक समय बाद ख़त्म हो जाएंगे। कोई आपको किसी को अब मारने की आवश्यकता नहीं है, ना ही कोई बल्डवार करवाने की आवश्यकता है कि कहीं युद्ध हो जाए तो काफ़ी लोग मर जाएं तो काफ़ी एक मेंटेनेंस जम जाएगा। ये सब तो फिजूल की बातें हैं। हम लोग अपनी मृत्यु के कारण हम खुद ही होंगे। क्योंकि अगर इस बात के लिए अगर हम आज गंभीर रूप से पहल नहीं करेंगे, क्योंकि अब ये टाइम सोचने विचारने का नहीं है, हमें एक सटीक निर्णय लेने की आवश्यकता है। अगर अब तक भी हम सोचने विचारने पर ही ये बात को रख देते हैं तो मुझे नहीं लगता कि आने वाले टाइम में कोई बैलेंस्ड होने वाला है। बुद्ध के समय में करीब करीब अगर आपको एक बच्चा चाहिए तो 10 बच्चे पैदा हुआ करते थे, जो कि जन्म के समय 9 बच्चों की तो वैसे ही मृत्यु हो जाती थी, तो वही लगभग एक बच्चा बचता था। अगर आपको परिवार में अपने 3 बच्चे चाहिए तो आपको वही लगभग 30 बच्चे पैदा करने पड़ेंगे। और बच्चे पैदा होते होते 27 की तो जन्म के टाइम ही मृत्यु हो जाएगी, क्योंकि उस टाइम पे इतना ये बीमारियों से लड़ने के उतने हमारे पास में कोई उपाय नहीं थे। तो इस वजह से हम कई लोगों को बचा नहीं पाते थे, मतलब अपने हाथ में नहीं था। तो लोगों के लिए बड़ी खुशी की बात हुआ करती थी, वो होना भी चाहिए। क्योंकि आप खुद सोच के देखिए, जहाँ 30 बच्चे हो रहे हैं वहाँ बड़ी मुश्किल से 3 बच पा रहे हैं, तो जाहिर सी बात है खुशी होने की बात है। तब हमें उस टाइम पे बैंड बाजे डीजे जो भी हुआ करता था हमें बजाने की आवश्यकता थी। आज आप सामान्यतः अपने समाज में देखें तो किसी के यहाँ बच्चे वगैरह हो जाते हैं तो आज भी वो लोग बड़े धूमधाम से बाजे के साथ बैंड बाजे बजा के उसका स्वागत करते हैं। लेकिन उन्हें ये नहीं पता है कि आप एक करीब 137 करोड़ जो जनसंख्या बढ़ गई है, उसमें एक व्यक्ति की और आपने गिनती बढ़ा दी। कैलकुलेशन में एक नंबर और बढ़ गया है उसका, लेकिन आज भी हम बड़े धूमधाम से मनाते हैं। करीब करीब देखा जाए तो आज, क्योंकि इससे पहले भी जो मोटिव चल रहा था कि हम दो हमारे दो, लेकिन हम लोगों ने उसका कुछ उल्टा ही समझ लिया था। हम क्या कर रहे थे, हमारा मोटिव ये चल रहा था हम लोगों का, हम दो और हमारे गिन लो। क्योंकि आप अभी कई जगह देखेंगे तो उन परिवारों में आपको 7 से 8 लोग मिल जाएंगे बच्चे। वो टाइम दूर नहीं जब आपको ही पता ना चले कि आप कौन हो बेटा, बोले पापा हम आपके बच्चे हैं। तो ऐसा अपना आधार कार्ड दिखाना पड़ेगा फिर। तो एक कीड़े मकोड़ों को पैदा करने से अच्छा है कि हमें एक जो 10 बच्चों में के प्रति जो हम अपनी ऊर्जा लगा रहे हैं, अगर वो 10 की जगह हम 1 में लगाएं तो काफ़ी बेहतर होगी। एक हम नए इंसान को जन्म दे सकते हैं जो कि सबसे हटके होगा। तो अभी वो टाइम नहीं रहा है कि आपके यहाँ बच्चे हो रहे हैं या तो आप उसको धूमधाम से मनाएंगे, बैंड बाजी बजा रहे हैं। वो समय गए जब 30 पे 3 बच्चे बचा करते थे। तो काफ़ी हमारा कंट्रोल नहीं था, बीमारियों को हम समझ नहीं पा रहे थे, इसलिए हमारे हाथ में नहीं था। तो अब हमने क्या कर लिया है, उल्टा हो गया है। मृत्यु दर जो हो रही थी उसे तो हमने कम कर लिया है कि आज करीब करीब अगर 10 बच्चे भी होंगे तो हम 9 बचा लेते हैं। तो कई बार तो 10 भी बच जाएंगे। जनरली ये तो नॉर्मल सी बात हो गई है। अब हम 10 को भी बचा सकते हैं। और मृत्यु दर तो हमने कम कर ली है, जन्म दर जो है वो निरंतर हम बढ़ाए चले जा रहे हैं। अगर हमने मृत्यु दर को कम किया है तो हमें जन्म दर को भी कम करने की आवश्यकता है। अगर हम एक समृद्ध और खुशहाल जीवन चाहते हैं तो हमें रेशियो एक ऐसा रखना पड़ेगा कि साधन ज़्यादा हो, जनसंख्या कम हो, तभी ये चीज़ें एक बैलेंस में हो पाएंगी। अगर हम अभी आपसे कहें, हर व्यक्ति चाहता है कि हम एक समृद्ध, एक खुशहाल जीवन जिएं अपना, किसी प्रकार की कोई परेशानियां ना हो, अच्छी बात है। तो क्या आप नहीं चाहेंगे इन कीड़े मकोड़ों को कम किया जाए? इनके बारे में विचार करने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ हम आज भी बैंड बाजे बजा के उनका स्वागत करेंगे। परिवार नियोजन
किसी भी व्यक्ति पे हम किसी के करने नहीं करने पे नहीं छोड़ सकते हैं। ये हमें एक विशेष रूप से कानून बनाने की आवश्यकता है, क्योंकि बिना उसके जो अभी तक चलता आया है, जैसा कि अभी मैंने जब सर्वे में पूछ रहे थे तो बता रहे थे कि मुसलमान अपनी जनसंख्या बढ़ा रहे हैं, हिंदू अपने बता रहे हैं, बोले हिंदू ज़्यादा बढ़ा रहे हैं, मुसलमान बोल रहा है बोले हिंदू बढ़ा रहे हैं, हिंदू बोल रहे हैं मुसलमान बढ़ा रहे हैं। तो मुझे ये लगता है हम लोगों ने इस मुद्दे को जनसंख्या विस्फोट से हटा के एक धार्मिक मुद्दे का नाम दे दिया है, जो कि सरासर बेवकूफ़ी है। क्योंकि बच्चा आपका हो या हमारा हो, क्योंकि ये जो भी हमारे हिंदू मुस्लिम ये धर्म जातियाँ जो हमने बना के रखी हुई ये हम ही ने बनाई हैं। तो यहाँ ये सवाल नहीं आना चाहिए कि हिंदू का बढ़ रहा है या मुसलमान का बढ़ रहा है। बच्चा आपका हो चाहे हमारा, है तो इंसान ही। और जो आज हम आपको डेटा बता रहे हैं 137 करोड़ लगभग जो हमारी जनसंख्या हो गई है, तो ये सभी लोगों का ही हाथ है इसमें। सभी लोगों की फ़ौज जो मिल गई हैं इनमें, तभी एक टीम बन गई है 137 करोड़ लोगों की। अगर हम ये कहते हैं कि परिवार नियोजन धर्म के खिलाफ है, ईश्वर देने वाला है, हम कौन है, इंस्ट्रूमेंट हैं, तो मुझे एक बात समझ नहीं आती है। अच्छी बात है आप 10 बच्चे पैदा कर रहे हैं क्योंकि परमात्मा आपको दे रहा है, आप इसमें हस्तक्षेप नहीं करेंगे क्योंकि आपके धर्म के खिलाफ हो रही है ये बात। इस बात से मैं बिल्कुल राज़ी हूँ, लेकिन मैं एक पक्ष और रखना चाहूँगा। जब आप लोग कभी बीमार हो जाते हैं या जब भी आपको किसी बीमारी से पीड़ित रहते हैं, कहीं किसी को कैंसर हो रहा है, कहीं किसी को तरह तरह की बीमारियां जो हो रही हैं हमारे समाज में हम लोगों को हो जाती हैं, तब हम हॉस्पिटल के लिए क्यों दौड़ते हैं? तब क्यों हमें डॉक्टर याद आता है? तब क्यों नहीं कहते हम कि परमात्मा है, परमात्मा के खिलाफ है भैया, हम तो घर पर ही बैठेंगे, हम घर पर ही मर जाएंगे बेड पे बैठे बैठे। तब तो ये हमारे चारों तरफ समाज में जो डॉक्टर्स हमारी मदद कर रहे हैं, सहायता कर रहे हैं, जो लोग मर रहे हैं उनको बचा रहे हैं, बीमारियों से जो पीड़ित हैं उनकी बीमारी का निदान कर रहे हैं, उन्हें दवाई गोलियां दे रहे हैं, तब तो हमें इन डॉक्टर्स को इनको फांसी दे देनी चाहिए, इनको टांग के गोली मार देनी चाहिए, क्योंकि वो तो बहुत धर्म के खिलाफ कार्य कर रहे हैं। तब तो हमने कभी किसी से नहीं कहा कि नहीं भैया परमात्मा के खिलाफ है, हम कौन होते हैं, हम तो इंस्ट्रूमेंट हैं। तब हमें ये सब कोई बात ख्याल में ही नहीं आती है। तब तो सीधे हम अपने बच्चे को या हम खुद बीमार हो जाते हैं तो सीधे हॉस्पिटल दौड़ते हैं। तब हम इन बेवकूफ़ियों में नहीं पड़ते हैं कि परमात्मा की देन है, हम इंस्ट्रूमेंट हैं। तो हमें बिल्कुल ख्याल नहीं आता है कि तो भैया हम धर्म के खिलाफ कार्य कर रहे हैं। तब तो हमें बुखार आ जाता है, तब तो हमें गोली चाहिए, कोई भी बीमारी हो रही है हॉस्पिटल में पहुंचना है, बोतल चढ़वाना है, तब इस बारे में कोई विचार नहीं करता। बच्चे पैदा करने की बात आ जाती है तब हमें धर्म और परमात्मा को बीच में खड़ा कर देते हैं। सबसे बड़ी मज़े की बात यह है, हमें जो करना होता है वहाँ हम परमात्मा को रख के अपने मन की जो भी भड़ास होती है, जो भी कार्य हमें करना होता है, हम परमात्मा के नाम पे परमात्मा को बीच में एक दीवार बना के हम कर लेते हैं आसानी से। और जब भी कोई बात होती है तो हम कह देते हैं तो परमात्मा की देन है, परमात्मा करा रहा है, हम कौन हैं। तो ऐसे सवालों में हम करके अपनी बातों को ना झुठला देते हैं। मेरा मानना ये है, अगर हम इन बीमारियों से लड़ रहे हैं, बीमारियों के लिए इतने सारी दवाइयाँ वगैरह इनका उपयोग कर रहे हैं, तो आप लोगों को या हम लोगों को, हम सभी लोगों का सवाल है, परिवार नियोजन पर भी हमें नियंत्रण करने की बहुत ही आवश्यकता है। इस सवाल को हम एक छोटी बात या एक छोटा सा मुद्दा बना के रखकर अगर छोड़ देंगे तो कोई बात नहीं हुई है, क्योंकि हम सभी लोग इसके कहीं ना कहीं जिम्मेदार हैं। कोई एक नहीं है किसी को या फिर हम ब्लेम कर दें या दोषी ठहरा दें कि भैया नहीं तुमने ऐसा किया है, तुम ही ऐसा करो। अगर सफाई अभियान सारे देश में सारी जगह फैल सकता है, क्योंकि पहले हम ही लोग कचरा फैला रहे थे दुकानों के बाहर, या कई सारे शहरों में तो ऐसा कर दिया गया है कि वहाँ पे एक पेनल्टी लगा दी गई है कि आपसे 5,000 या 500 या 800 रुपये लेंगे, आपका कचरा आपके दुकान के बाहर मिलता है हमें। तो हमारे दुकानदारों ने या कई सारे जो होटल वगैरह हैं, कई लोगों ने अपने हर जगह जगह दुकान के बाहर अंदर डस्टबिन रखना शुरू कर दिया है। क्योंकि अगर हम उनके ऊपर छोड़ देते कि नहीं भैया क्या है, उनमें एक अवेयरनेस हमने शुरू की, अवेयरनेस पैदा की सभी लोगों में, हमारे नेताओं के थ्रू वो चीज़ें हुई हैं।
तब जाके हमें भी लगा, क्योंकि हम ही एक टाइम पे कचरा फैला रहे थे, हमने उसका साथ दिया, वो चीज़ें नियंत्रण में आ गई। अगर हम सैनिटरी पैड, बिस्पर वगैरह के इनके लिए अगर हम मूवीज़ वगैरह फ़िल्म बना सकते हैं, इनका प्रचार हमारे फिल्म स्टार कर सकते हैं, कि इसके लिए अगर अवेयरनेस फैला सकते हैं, तो मैं ये मानता हूँ परिवार नियोजन और बेहतर तरीके से हो सकता है। अगर साफ़ सफाई, सैनिटरी पैड वगैरह हम लोगों में अवेयरनेस फैला सकते हैं, इसके बारे में जागरूकता फैला सकते हैं, तो परिवार नियोजन कोई बड़ी बात नहीं है। हम इसे भी आसानी से कर सकते हैं, इसे भी हम बड़े बड़े प्रोग्राम्स करके नए लोगों के बीच अवेयरनेस पैदा कर सकते हैं, कानून के रूप में उभर के आना चाहिए इसे। तभी फिर ये सवाल नहीं रह जाएगा कि मुसलमान 4 करें या हिंदू 1 करे या आप ईसाई 5 करें या सिख 8 करें, ये कोई सवाल नहीं रह जाएगा हमारे बीच। ना ही हम फिर ये कह पाएँ कि आप लोगों के लिए अलग कानून है, हमारे लिए अलग कानून है।